भाई सोच, अगर तेरे कान के अंदर जिंदा तिलचट्टा घुस जाए तो। ऐसा ही हुआ एक बंदे के साथ। रात को वो आराम से सोया हुआ था और तभी एक तिलचट्टा उसके कान में जा घुसा। सुबह जब उठा तो कान के अंदर से अजीब सी खरखराने की आवाज आने लगी। पहले तो उसे लगा कोई चूहा घूम रहा होगा, लेकिन एहसास तो कान के अंदर से ही हो रहा था। कुछ दिन ऐसे ही निकले, फिर दर्द शुरू हो गया तो वो डॉक्टर के पास गया। डॉक्टर ने जब अंदर देखा तो दंग रह गया। तिलचट्टा अब भी जिंदा था। बड़ी सावधानी से डॉक्टर ने उसे खींचकर बाहर निकाला और तब जाकर बेचारे को चैन मिला।